तो भाई आज लेके आ चुके हैं जर्जर कंप्यूटर में आप लोगों के लिए न्यू ईयर ऑफर। ठीक है, तो यहाँ पर आज आपको देने वाले भाई एक पीसी बिल्ड 40,000 से भी कम में। कितना का है पता है भाई? 39,999 में। अब आप लोग पूछे कि भाई पीसी बिल्ड में रहेगा क्या क्या, तो आप लोगों को सबसे पहले बताते हैं प्रोसेसर के बारे में, जो कि भाई पूरा किलर प्रोसेसर होने वाला है। AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 5 8600G। और अगर हम लोग बात करते हैं भाई यहाँ एंटी स्पोर्ट्स का, आप लोगों को यहाँ पर 500 वाट का यहाँ पर आप लोग को पावर सप्लाई देने वाले हैं। और यहाँ पर जेब्रॉनिक्स का आप लोगों को कैबिनेट देंगे, जो कि है मिनी टावर। ठीक है, यहाँ पर आपको SSD देने वाला है 500 GB का WD NVMe। और यहाँ पर आपको B650R हम लोग यहाँ आसूस का मदरबोर्ड देने वाले हैं। और साथ ही साथ यहीं पे खत्म नहीं होता ऑफर। ठीक है, आप लोगों को कीबोर्ड और इसका फिर आपका कीबोर्ड का मैट एंड यहाँ पर एक हमारा ये क्लीनर, ये तीनों चीज मिलने वाला है बिल्कुल फ्री इस बिल्ड के साथ। ठीक है, जिसको इसको भी चाहिए फटाफट से इस ऑफर को अवेल कर ले। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।